हाँ जी टीचर्स एंड स्टूडेंट्स। चलो दोस्तों देखते हैं भाई सेजल जी के साथ क्या होता है। बच्चे स्कूल में आए हुए हैं, ओके प्रिंसिपल मैम। सब कुछ ओके ठीक है। स्टूडेंट सुन लिया सबने? यस देखो मैम। दोस्तों आगे क्या होता है। चलो भाई आगे चलो आप लोग। देखे मैडम मजा हाँ भी आ लगता रहा है है प्रेयर में जुड़ गए हैं भाई। इंग्लिश में प्रेयर कौन बुलवाता है? प्रेयर इनको तो हमारे लगता है टाइम कुछ पे होती नहीं थी। आता है। क्या बात है, क्या बात है। अच्छा लग रहा है सेजल जी सुनकर। इनकी बताइए। प्रेयर सुन लो। टीचर का रोल इनका बहुत मस्त है भाई। मैम, आगे देखिए क्या होता मैं है। वो दोस्तों चैनल टॉयलेट को वाटर सब्सक्राइब करना, शेयर करना। बेटा तू